हेलो स्टूडेंट्स, लर्नर्स जोन में आप सभी का स्वागत है। इन न्यूज़ के इस सेगमेंट में एक ऐसी न्यूज़ हम लोग लेके आए हैं जो अगर आप ध्यान दें तो वो अभी रिसेंटली क्या हुआ कि पाकिस्तान में गलती से एक हमारा प्रोटोटाइप मिसफायर हो गया था। ब्रह्मोस मिसाइल जो हम कोशिश कर रहे थे, टेस्ट कर रहे थे, उसकी माल फंक्शनिंग हो गई। एक्सीडेंटली वो पाकिस्तान की टेरिटरी में चला गया। तो इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी गलतियां मानी बाद में और उन्होंने बताया भी कि भाई ऐसा क्यों हुआ, ऐसी क्या गलती हो गई कि ये प्रोजेक्टाइल मिसाइल जो थी वो चेंज हो गई और दूसरी कंट्री में चली गई। ऑल दो उसमें कोई वॉर सिचुएशन बनने वाली बात नहीं है, कुछ ऐसा नहीं हुआ कि बहुत बड़ी चीज है। तो पाकिस्तान ने कहा कि अनआर्म्ड इंडियन मिसाइल लैंड होती है। अब अनआर्म्ड इंडियन मिसाइल का मतलब ये है बेटा कि हर एक मिसाइल में खाली होता है। जैसे ब्रह्मोस भी है तो अंदर से खाली होता है। तो जब इसको टेस्ट किया जाता है तो इसमें कुछ ऐड नहीं किया जाता है, इसको ऐसे ही टेस्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये अनार्म थी, मतलब इससे कोई हार्म नहीं हो सकता था, वो सिर्फ टेस्टिंग मिसाइल थी। तो वो उनकी टेरिटरीज में चली गई। अब उनकी टेरिटरीज में चली गई, यहाँ तक तो ठीक था। एक्सीडेंटली मिसफायर्ड हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। इंडिया ने अपनी गलती एक्सेप्ट भी कर ली, उन्होंने कहा भाई हमारे से गलती हो गई है। अब बात ये आती है कि इंडिया में ये 104 किलोमीटर अपने इनिशियल पिकअप पॉइंट से 104 किलोमीटर ट्रेवल करती है। यहाँ से अपनी ट्रैजेक्टरी चेंज करती है और ट्रैजेक्टरी चेंज करने के बाद भी बेटा ये अगर आप कायदे से देखें तो मुल्तान, जैसलमेर और इनका पेशावर सब आसपास है और इसके पास जब ये जाके गिरती है, ठीक है, तो जब ये इस इम्पैक्ट पॉइंट पे गिरती है तो ये जहाँ पे गिरती है मियान में, वहां पे सबसे बड़ी बात ये है कि 124 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने के बाद गिरती है। ये 124 का डिस्टेंस कवर करती है और उसके बाद वहां पे गिरती है और इनको उसके गिरने के बाद का आभास होता है। और इतना बड़ा डिस्टेंस भी ये 1 मिनट के अंदर कवर कर लेती है, ये भी एक बहुत बड़ी चीज थी। अब क्वेश्चन मार्क कहाँ से आता है? अब क्वेश्चन मार्क आता है चाइना की बनाई हुई इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम पे। इन्होंने चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम लगा रखा है। ये इसलिए लगाया था कि S-400 को compete कर पाए जो इंडिया के पास आने वाला था। तो मीडिया में न्यूज भी बहुत आई थी कि भाई कितना खतरनाक है चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम S-400 से। तो पाकिस्तान ने कोशिश की थी हम उनसे पहले एक अपना बेहतर एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम बना दें। तो इन्होंने इसको लॉन्च कर दिया था, इसको लगा दिया था। और इसको लगाने के बाद भी बेटा प्रॉब्लम ये आई कि जब ये मिसाइल सिस्टम इन्होंने लगा दिया, उसके बाद भी इनको कोई फायदा नहीं मिला। इसके लगने के बाद भी, इस पर्टिकुलर मिसाइल सिस्टम के लगने के बाद भी इनको समस्याओं का सामना करना पड़ा। और एक मिसाइल जब यहाँ से गई तो उसके बाद भी इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और ये ट्रेस नहीं कर पाई। ये जो इन्होंने मिसाइल सिस्टम लिया है वो है HQ-9 सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम। तो ये जो HQ-9 इन्होंने लिया है, HQ-9 सरफेस टू एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम, ये आज भी काम नहीं करा। और इसने ये क्लियर बता दिया कि जो HQ-9 इनको बेचा गया है वो इनकेपेबल है, वो इतना केपेबल नहीं है कि ये आपको एक मिसाइल की डिटेक्शन को बता पाए, डिटेक्ट कर पाए। तो कहीं ना कहीं चाइना की क्रेडिबिलिटी पे यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क आता है कि भाई आप क्या बेच रहे हो और कैसे बेच रहे हो। S-400 से compete करके आपने बेचा था और आपने कहा था भाई ये उससे बहुत बेहतर है, आप ले लो। और पाकिस्तान बहकावे में आ गया, उसने ले लिया। और लेने के बाद अभी तो हमने एक अनआर्म्ड गलती से ट्रैजेक्टरी वहां पे मिस फायर कर दी। और उससे हमको खुद समझना चाहिए कि उनका HQ-9 डिफेंस सिस्टम, एयर डिफेंस सिस्टम से काम नहीं कर रहा। अगर ये कर रहा होता तो स्विफ्ट एक्शन वहां पे हो जाता और चीजें टैकल हो जाती। अब यहाँ पर बात आती है कि चाइना अपनी क्रेडिबिलिटी को किस तरह बढ़ाएगा और पाकिस्तान इस क्रेडिबिलिटी का क्वेश्चन इनसे कैसे पूछेगा। इंडिया ने तो एक मिस्टेक की, पर इस मिस्टेक से एक चीज पता चलेगी, पाकिस्तान ने जो गलती की है और चाइना जो गेम खेलता है उसमें कितने इश्यूज आते हैं। और ये कोई ऐसी न्यूज नहीं है, बट हाँ ये न्यूज इसलिए जरूरी है क्योंकि हमें HQ-9 के बारे में पता होना चाहिए। जो इनका डिफेंस है, एयर डिफेंस सिस्टम है, और वो काम नहीं कर पाया, ये एक चीज है जो पाकिस्तान के लिए कंसर्न जरूर होना चाहिए आज की डेट में। आज के इस वीडियो में इतना ही बेटा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले वीडियो तक के लिए गॉड ब्लेस यू और टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।